नर अपनी मादा की खिदमत कर रहा है। तीन साल पुराना जोड़ा ये मेरा। लेकिन मादा बिल्कुल हाथ पांव छोड़ चुकी है। नर बार बार बुला रहा है उसको। कभी गुस्सा कर रहा है उस पर, कभी प्यार से बुला रहा है, कभी दाना भरा रहा है। अल्लाह पाक इसको ज़िंदगी दे। अब्दुल हादी बहुत उदास हो जाएगा।